हफ्ते में 2 दिन अगर आपने इस ड्रिंक को ले लिया तो आपका सर्दी जुकाम, गले में जो बलगम चिपक गया है, खांसी हो गई है बहुत ज़्यादा, तो आपकी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपको लेना है प्याज, नींबू और अदरक। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से धो लीजिएगा। उसके बाद अदरक को कद्दूकस करके नींबू और प्याज को काट लीजिएगा। अब एक पैन ले लीजिए, उसमें आपको 2 गिलास पानी डाल देना है और उसके बाद इन सारी चीज़ों को आपको पानी में डाल देना है। गैस जला दीजिए। उसके बाद आपको इसको गैस के ऊपर रख देना है। 2 से 3 मिनट तक आपको इसको अच्छे से बॉईल होने के लिए छोड़ देना है। ये ड्रिंक आपका तैयार हो गया है। इसको आप छान लीजिएगा। उसके बाद आपको इसमें 1 चम्मच शहद ऐड कर देना है। उसके बाद सिप सिप करके इस पानी को आपको पी लेना है। 10 से 15 दिन में खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी।